नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, सर्दियों में अक्सर हम आलू पराठा बनाते हैं। नए आलू के साथ में आलू पराठा बनाना और भी अच्छा होता है। आज मैं स्टफ़ आलू की लिट्टी बना रही हूँ। स्टफ़ आलू की लिट्टी नॉर्मली बिहार और झारखंड के गाँव में बनाई जाती है, जो आग वाली चूल्हे में बनाई जाती है, रोस्ट करके। आज मैं गैस चूल्हे पर ही बनाऊँगी स्टफ़ आलू की लिट्टी। चलिए बनाते हैं स्टफ़ आलू की लिट्टी। स्टफ़ आलू की लिट्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आटा गूंद रखा है। नॉर्मल आटा है, जैसे रोटी के आटे गूंदते हैं। इसमें कोई नमक वगैरह मैंने नहीं डाला है। हाँ, आटे को थोड़ा हार्ड गूंदना है। हार्ड गूंदने से क्या होगा, इससे हमारी लिट्टी जो है ना वो करारी बनेंगी। ठीक है। उसके बाद मैंने नए आलू बॉयल करके रखा था। आलू बॉयल किया और उसे मैश कर लिया। ठीक है। अब इसमें हम सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। इसमें डालिए टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हरी मिर्ची आपको जितना तीखा पसंद है, इसमें खूब सारा धनिया पत्ती डालिए। मैंने 8 से 10 लहसुन की कलियां छील करके रखी हुई हैं। इसे कूटना है। कुटे हुए लहसुन को इसमें मिक्स करनी है। कुटे हुए लहसुन को इसमें मिक्स कर दीजिए। अब इसमें मिलाइए सरसों का तेल। सरसों का तेल इसमें मैं डाल रही हूँ 3 चम्मच। अगर आप इसमें थोड़ा कम डालेंगे तेल, सरसों का तेल, तो फिर इसका टेस्ट बहुत अच्छा नहीं आएगा। 3 चम्मच सरसों का तेल, और अब इसे मिक्स करनी है। मैंने तकरीबन 250 ग्राम आलू लिया है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आलू को मैंने मिक्स कर दिया। अब इसमें मिलाऊंगी मैं लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च है, इसे पहले रोस्ट करनी है। इसमें मैं 2 लाल मिर्च मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा या कम कर सकती हैं। देखिए, मिर्च को मैंने रोस्ट कर दिया। अब मिर्च को इसके अंदर मिक्स कर देनी है, यूँ बारीक तोड़ करके। रोस्टेड मिर्ची को अगर हम इसमें डालते हैं स्टफ़ में, तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। फिर इसे मिक्स कर लीजिए। देखिए, ये स्टफिंग रेडी है। अब इसके बाद करना क्या है, इस स्टफिंग को थोड़ी सी आप पहले चख लीजिए। क्योंकि इसमें नमक थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि आटे में हमने नमक बिल्कुल नहीं मिलाया है। तो अगर स्टफिंग आलू में अगर थोड़ी सी ज़्यादा नमक होती है, तो फिर वो लिट्टी के साथ में ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा, एडजस्ट हो जाता है। ठीक है। उसके बाद क्या करना है, सरसों तेल का फ्लेवर बिल्कुल इसके अंदर आना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इसका सरसों तेल का फ्लेवर इसके अंदर नहीं आ रहा है, तो आप थोड़ी सी तेल और मिक्स कर सकते हैं। चलिए, स्टफिंग हमारी रेडी हो गई, आटा भी रेडी है। अब लिट्टी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आप इसमें प्याज मिक्स करते हैं तो फिर इसका जो ओरिजिनल फ्लेवर है बिल्कुल हट जाएगा। इसलिए इसमें प्याज बिल्कुल नहीं मिलाया जाता है। ठीक है।
छोटे छोटे गोले बनाइए। इस तरह से एक एक चम्मच इसकी स्टफिंग इसमें फिल कीजिए और फिर आराम से इसे बंद कीजिए। बंद करने के बाद में इसके जो एक्स्ट्रा आटा बाहर आ रहा है इसे बिल्कुल हटा देंगे। अगर इसे नहीं हटाएंगे तो फिर वो एक जगह लम्स बन जाएंगे। हल्का सा आटा मिक्स कीजिए, थोड़ा सा प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं इसे तवे में बना रही हूँ इसलिए मैं इसे गोल नहीं बना करके थोड़ा सा इसे प्रेस कर देती हूँ। इस तरह से पेड़े के शेप में बनाऊंगी ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। इस तरह से सारी लिट्टी आप तैयार कीजिए। एक राउंड में एक तवे पर 7 से 8 लिट्टी। देखिए मैंने सारी लिट्टियाँ बना ली हैं। अब इसे क्या करनी है, आप बीच बीच में गैस की हीट को थोड़ा तेज़ कर लीजिए और फिर इसे इसमें पकाइए। लिट्टी को बीच बीच में पलटते रहिए। हीट कम रखनी है ताकि लिट्टी अच्छी तरह से पक जाए और करारा भी रहे। ठीक है, और कभी लगता है कि बहुत ज़्यादा धीमी हीट है तो थोड़ा सा हीट को ज़्यादा कीजिए। तवा फिर ज़्यादा गर्म होता है, फिर हीट को कम कर दीजिए। देखिए लिट्टी ऑलमोस्ट पक गई है। अब इसे क्या करना, इसे इस तरह से रोस्ट करनी है। आपको जितना करारा चाहिए उतना करारा इसमें आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, विंटर में अगर आप नए आलू के साथ में स्टफ़ आलू की लिट्टी बनाएंगे तो फिर आप पराठा कम बनाएंगे, क्योंकि पराठे में बहुत सारे घी और ऑयल लगाए जाते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं होती है और इसका टेस्ट पराठे से ज़्यादा अच्छा आता है। गरम गरम आप बनाइए, हरी चटनी के साथ में सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। लिट्टियाँ रेडी हो गई हैं। अब इसे करनी क्या है, हीट को कम कीजिए, तवे पर लिट्टी रखिए और आप जितनी देर तक इसे गर्म रखना चाहते हैं आप उसे गर्म रख सकते हैं। ठीक है, अब इसे आप जब आपको खाना है तो तवे से हटाइए और सर्व कर दीजिए। स्टफ़ आलू की लिट्टी रेडी है। फ्रेंड्स, खाने के समय जब लिट्टी आप सर्व करते हैं उस समय आप चाहें तो थोड़ा सा बटर लिट्टी के ऊपर आप लगा सकती हैं। मैंने यहाँ पर सरसों तेल लगाया है। अगर आप सरसों तेल खाते हैं तो फिर सरसों तेल ज़्यादा इसका फ्लेवर बढ़ाता है। अगर आप सरसों तेल नहीं यूज़ करते हैं तो आप बटर लगा सकते हैं। साथ में हरी चटनी और मूली के साथ में इसे सर्व कीजिए।